वाह, ये ट्रैक्टर कितना मस्त लग रहा है। ओ, इसमें ये खरगोश क्या कर रहा है? चलिए इसे चलाते हैं। ये खरगोश को अब इसमें से निकालते हैं। चलिए अब इसे चालू करके देखते हैं। वाह, ये खरगोश क्या कर रहा था ट्रैक्टर में? इसकी आंखें देखो कितनी प्यारी लग रही है। चलिए इसे चालू करते हैं। ओ, ये तो जा रहा है कहीं। ओ, ये तो इससे टकरा गया। चलिए अब इसे इस पे खड़ा करते हैं। ओह वाह, कितना प्यारा है। ये तो इसे धक्का दे रहा है। ओह, चलिए इधर आ जा। ओह, ये तो कहीं जा रहा है। ओह वाह। ओह, यहाँ पर तो एक रॉकेट है। चलिए इसे बंद कर देते हैं। ओह, यहाँ पर तो एक रॉकेट है। चलिए अपन इसे ऐसे चला कर देखते हैं। 1 2 3 को। ओह, इसमें तो लाइट जल रही है। चलिए इधर से चला कर देखते हैं। 1 2 3 गो। ओह, ये तो नहीं चला। एक और बार चला कर देखते हैं। 1 2 3 गो। वाह, इसमें लाइट जल रही है। ओह, यहाँ तो एक फाइटर जेट है। चलिए इसे चला कर देखते हैं। वाह। ओह, यहाँ तो एक डोरेमोन है। वाह, ये कितना क्यूट डोरेमोन है। वाह। ओह, यहाँ तो एक डॉग फल खा रहा है। ओह, यहाँ पर भी एक डॉग है। ओह, इसकी तो एक आँख ही नहीं है। ओह।